श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव। आइए भक्तजनों, भोले बाबा की कृपा से 41वें अध्याय का आनंद लेते हैं। ब्रह्मा जी बोले, हे नारद, इंद्र के मुख से ऐसे दुखपूर्ण वचन सुनकर कश्यप अत्यंत आश्चर्य करते हुए बोले, हे इंद्र, अंधक ने जो दुख तुम लोगों को पहुंचाया है उससे कुछ भय मत करो, हम तुम्हारे सब दुखों को दूर कर देंगे। यह कहकर कश्यप ने इंद्र को वहां से विदा कर अंधक को बुलाया और कहा, हे अंधक, अदिति तथा दिति हमारी स्त्री है तथा उन्हीं से सब देवता और दैत्य उत्पन्न हुए हैं। वे बराबर हमारी सेवा करते हैं, हम दोनों ही प्यारे हैं। अस्तु, तुम तीनों लोकों पर विजय प्राप्त करने का विचार त्याग दो, क्योंकि यह बड़ा दुखदायी होगा। तुम और इंद्र राज्य को आधा आधा बांटकर शत्रुता दूर करो तथा एक ही मत से सुख एवं कुशलता पूर्वक राज्य करो। तुम देवताओं को इस प्रकार दुखी बनाकर मुझे तंग मत करो, नहीं तो तुम बड़ा दुख पाओगे। यह कहकर कश्यप ने अंधक को विदा किया। हे नारद, कश्यप के इस प्रकार समझाने पर अंधक कुछ दिन तक तो शांत बैठा रहा, परंतु थोड़े दिनों के पश्चात वह पुनः दैत्यों की संगति से उपद्रव मचाने लगा और दैत्यों को दुख पहुंचाने वाली बातें करने लगा। वास्तव में संगति का प्रभाव बहुत शीघ्र ही पड़ता है। अपने पुत्र की यह दशा देखकर दिति को बड़ी प्रसन्नता हुई। फिर उसने एक दिन अंधक को बुलाकर इस प्रकार समझाया, हे अंधक, तेरे कर्म देखकर मुझे बहुत दुख मिलता है। मैं तुझे एक बात समझाती हूँ, तू उसी पर ध्यान धर कर काम कर। यह कहकर उसने पहले कश्यप ने जो कही थी वही बातें विचार कर कहा, हे पुत्र, तुम शिव जी की सेवा करो और उनसे किसी प्रकार की शत्रुता रखकर कोई सुखी नहीं रहता। हे शिव जी की बड़ी स्तुति करके वह बोली, हे पुत्र, तुम नित्य शिव जी की उपासना किया करो। तब अंधक ने माता की आज्ञा मानकर सब दैत्यों की संगति छोड़ दी तथा इंद्रियों पर विजय पाकर कठिन तप करने लगा। उसने सर्वप्रथम वन और जल में बैठकर तप किया, फिर केवल वन के फल खाकर ही शिव जी की सेवा करने लगा। ऐसा करने से अंधक के तेज में वृद्धि हुई। उस तेज के कारण उसकी ओर देखा भी नहीं जाता था। ऐसा कठिन तप करते हुए देखकर सब देवता भयभीत होकर मेरी शरण में आए। तब मैं उन सबको साथ लेकर विष्णु जी के पास गया और विष्णु जी सब हाल सुनकर हम सबको लिए हुए शिव जी के पास जा पहुंचे। वहां हम सबने उनकी पवित्र स्तुति की। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।